क्या तुम्हें भी डकार आता है? इसमें क्या बड़ी बात है, ये तो सबको आता है। अरे मजाक कर रहा हो भैंस की टांग, तुम लोग तो सीरियस ले लेते हो। देखो डकार आने का मुख्य कारण है पेट में हवा बनना। जब तुम जल्दी जल्दी खाते हो तो उसके साथ हवा भी पेट में चला जाता है, तो वो हवा बाहर निकलना भी तो चाहिए, इसीलिए हमें डकार आता है। अब कितने लोग बोलते हैं भाई साहब खा के पेट भर लिया इतना तक, इसीलिए डकार आ रहा है, पेट भर गया मेरा पूरा फुल। अबे भैंस की टांग तुम्हें कौन सिखाता है ये सब? अब तुम बोलोगे कोल्ड ड्रिंक पीने से तो हमें हर सेकेंड डकार आता है, तो उसमें हवा कैसे जाता है? वो तो हम आराम से पीते हैं ना। तो कोल्ड ड्रिंक में होता है कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2, और CO2 तो गैस है, तो उसमें ऑलरेडी पहले से ही भर भर के गैस है, तो हम पीते हैं तो भारी मात्रा में गैस बाहर निकलता है यानी कार्बन डाइऑक्साइड, इसीलिए हमें बार बार डकार आता है। समझ गए? अब सब्सक्राइब कर लेना।